आज मैं अपने खेत से काम करके जाने वाला था, तभी एक ट्रैक्टर वाला ये कहता हुआ जा रहा था कि सरपंच जी ने एक कंपटीशन की योजना की है कि जो अपने ट्रैक्टर से 3 ईंटों से भरी ट्राली को खींच लेगा उसे 10 लाख रुपए का इनाम मिलेगा। बस इतना सुनते ही मैं अपने ट्रैक्टर से सीधा सरपंच जी के घर के पास पहुंच जाता हूं। वहां पहले से ही 2 ट्रैक्टर थे। पहले सोनालिका ट्राली को खींचता है तो वो नहीं खींच पाता है, फिर स्वराज खींचता ही तो ट्राली वो भी फेल खींचेंगे हो तो जाता मैंने है। अपने फिर आती ट्रैक्टर को है ट्राली से हमारे जोड़ता ट्रैक्टर हूँ की और बारी। मैं पूरी कहता ताकत हूँ कि लगा मैं के खींच अपने लेता ट्रैक्टर हूँ। से सरपंच जी कहते हैं,